दोस्तों, ये है जुपिटर की थ्रॉटल बॉडी। इस जुपिटर की थ्रॉटल बॉडी को हम क्लीन कर रहे हैं क्योंकि जुपिटर की जो थ्रॉटल बॉडी है इसमें भी प्रॉब्लम आ रही है। और इसकी जो जुपिटर है इसके दो ही चीज़ों में प्रॉब्लम है, एक इसके थ्रॉटल बॉडी में और एक इसके पेडल मोटर में। तो क्या अगर गाड़ी कोई आपकी स्टार्ट होने में दिक्कत करती है या सेल्फ से स्टार्ट नहीं होती है और जिस पे एक बार स्टार्ट हो जाती है तो सिर्फ उसमें दो ही चीज़ होती हैं कि आपकी थ्रॉटल बॉडी का या स्पार्क प्लग करंट का या पेडल मोटर का। उसमें 3 इश्यू हो जाते हैं और 3 में क्योंकि हम इसके साथ साथ इसकी थ्रॉटल बॉडी को भी क्लीन कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम एक तरफ से ही समस्या को हल करेंगे और इसके बाद इसका जो पेट्रोल इंजेक्टर है उसको भी हम साफ कर देंगे, क्योंकि साफ करने का तरीका अलग होता है, इसका क्लीनर अलग आता है। तो सिर्फ हम करेंगे पहले थ्रॉटल बॉडी, फिर इसका पेट्रोल इंजेक्टर और तीसरे नंबर पर आएगी इसकी पेट्रोल मोटर। तो तीसरे 3 पॉइंट को आप अगर सॉल्व करते हैं तो आपकी जो गाड़ी जो सेल्फ से स्टार्ट नहीं हो रही है जुपिटर, वो आपकी सेल्फ से भी स्टार्ट हो जाएगी। चाहे उसमें आप इस पर प्लग डाल लीजिए, कुछ भी डाल लीजिए, जब तक आप इस तीनों चीजों को आप इसको सोल्यूशन नहीं करोगे जब तक आपकी गाड़ी बिल्कुल भी ठीक नहीं होगी। तो इसलिए